कुछ नया दिखाता हूँ। ये है जिंदा तिलिस्मर, ठीक है। ये काफ़ी सारी चीज़ों पे वर्कआउट करता है। जैसे कि आपको सर्दी खांसी हुई है तो इसको आप लेके थोड़ा सा टाइम लेता है असर होने के लिए, लेकिन बहुत अच्छा है। 100% वेजिटेरियन है। 65 रुपीज़ में मिलता है। इसका मैन्युफैक्चरिंग जो होता है वो हैदराबाद में होता है, ठीक है। आपको मैं इसका थोड़े से यूजेस बताता हूँ जो इसमें। देखिए, कफ, कोल्ड एंड कॉर्जा, थ्रोट प्रॉब्लम, स्टमक ट्रबल्स, डिसेंट्री, कोलेरा, हेडेक, टूथेक, ईयर ट्रबल, पेन्स, ठीक है। इसको आप ना गर्म पानी में भी ले सकते हैं और आप इसको चाय में भी ले सकते हैं। जैसे